जाता है। यह जमे हुए बलगम को बाहर निकाल देता है, जिससे कि खांसी की समस्या ठीक हो जाती है। इसके अलावा अगर खांसी के साथ साथ सांस लेने में कठिनाई हो रही हो, सीने में जकड़न हो गया हो, तो इन सब समस्याओं को भी ये ठीक करता है। सीने में जमे हुए बलगम को ये बहुत ही जल्द बाहर निकाल देता है। तो इस सिरप का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसमें जो एम्ब्रक्साल हाइड्रोक्लोराइड है, यह एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है जो कि बलगम को पतला करने का काम करता है। और इसके अलावा जो इसमें साल्बुटामॉल सल्फेट है, यह एक ब्रोंकोडायलेटर है जो कि सांस नली और मांसपेशियों